डीलक्स बाइक है, 12,000 किलोमीटर चली हुई है और इसका जो साउंड है वो आप देख पा रहे होंगे किस तरीके से ये बाइक रेस करने के बाद भौं भौं आवाज़ कर रही है। तो इस साउंड को ठीक करने के लिए मैंने फ़िल्टर बॉक्स को खोला था, तो वहाँ से कोई प्रॉब्लम मुझे नहीं मिला। अब मैं आपके सामने यहाँ पे इसके टूल बॉक्स को खोलूँगा और मैं यहाँ पे देखूँगा कि यहाँ से कुछ समस्या है या नहीं है। अगर आपकी बाइक में भी ऐसी समस्या है तो आप एक बार ऐसा कर सकते हैं। तो यहाँ पे टूल बॉक्स वाला निकल चुका है और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे फ्लंच वाला जो रबड़ है वो यहाँ से निकला हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ से भौं भौं की आवाज़ आ रही थी। अब मैं इसकी क्लिप को लूज करूँगा और इस रबड़ को अच्छी तरीके से इसके ऊपर चढ़ा दूँगा, कुछ इस तरीके से। ऐसे आपको भी करना है अगर आपकी बाइक में भौं भौं आवाज़ आती है या कुछ ऐसी दिक्कत है तो। अब इस क्लिप को टाइट कर दीजिएगा। यहाँ पे अब आप देख पा रहे होंगे कि इसका जो साउंड था वो ठीक हो चुका है। नहीं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।